आज इस वीडियो में हम सीखेंगे कैसे दाविंसी रिजॉल्व में हम टाइपिंग इफ़ेक्ट दे सकते हैं। मतलब कोई भी टेक्स्ट लिखा जाएगा तो वो टाइपिंग इफ़ेक्ट में आना चाहिए, जैसे हम कीबोर्ड से टाइप कर रहे हैं। उसके लिए क्या करना है, हमें इफ़ेक्ट्स में जाना है, टाइटल्स पे जाना है। ये दिख रहा है टेक्स्ट प्लस, ये नॉर्मल वाला नहीं, टेक्स्ट प्लस। इसको यहाँ लेके आएंगे। यहाँ पे ले आने के बाद अपना इंस्पेक्टर खोलेंगे। इंस्पेक्टर खोलने के बाद यहाँ पे हम लिखेंगे टाइपिंग इफ़ेक्ट। ठीक है, ये मैंने टेक्स्ट लिख दिया। अब टाइपिंग इफ़ेक्ट कैसे लाऊंगा मैं, उसके लिए मैं स्टार्टिंग पे गया और ये वैल्यू जो है ना, नीचे आके राइट ऑन एंड वाली वैल्यू मैंने बिल्कुल कम कर दी और यहाँ जो है मैं की फ्रेम लगा देता हूँ और मैं चाहता हूँ सिर्फ यहाँ तक आए टाइपिंग इफ़ेक्ट लिख के, और यहाँ से यहाँ तक रहे, यहाँ तक टाइप होगा। ठीक है, तो मैंने क्या करा, आप देखते हैं क्या आता है। चलिए, आ रहा है। इसमें आप साउंड भी लगा सकते हैं, पिक्साबे से लगा के दिखाना है क्या? चलिए दिखा देते हैं। यहाँ जाएंगे पिक्साबे पे, इसको खोलेंगे, यहाँ लिखेंगे टाइपिंग कीबोर्ड साउंड। ये वाला ठीक है, इसको डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करने के बाद दाविंसी में आएंगे, मीडिया पूल खोलेंगे और ये कीबोर्ड वाला साउंड है, इसको इंपोर्ट करा और यहाँ लगा दिया। अब सुनिए इस वीडियो को। लगा बढ़िया? लगा बिल्कुल बढ़िया। चलिए, अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आने वाले टाइम में मैं आपके लिए ऐसी वीडियोस लाता रहूँगा। चलिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।